बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 300। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे हुक्म फरमाते, बस मैं आज़ार बांध लेती, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ मुबाशरत करते, उस वक्त मैं हायजा होती। كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى